यह कहानी एक बिल्ली और एक खरगोश की है। एक दिन बिल्ली ने खरगोश को अपने बगीचे में खेलते हुए देखा। बिल्ली ने अपने पिछले अनुभवों को याद किया और खुद को शांत रखा। खरगोश ने अचानक बिल्ली को देखकर अपनी तेजी से भागने का फैसला किया। खरगोश की तेजी ने बिल्ली को चुनौती दी और वह उसे पकड़ने के लिए और अधिक जोर से दौड़ी, लेकिन खरगोश अपने तेजी से भागता रहा और बिल्ली को चकमा दे दिया।